और पास में आओ दादा, बोलो कहां से आए हो, माइक से बोलो। दिल्ली से आया, दिल्ली से। क्या समस्या लेके आए हो? समस्या में गुरुजी से मैंने नामदान लिया था, गुरुजी समाप्त हो गए। कौन है गुरुजी आपके? मेरे गुरुजी गुरसमन दास वर्मा थे जी। अच्छा, परमात्मा में विलीन हो गए? विलीन हो गए। जय हो गुरुदेव। तो आप क्या चाहते हो? मैं नामदान लिया तो नामदान को मैं जब जपता हूँ तो मुझे चिल्लाना लग जाता हूँ। अच्छा, ये मेरी समस्या है। और कोई बात? और घरवाली को चोटें लगती रहती हैं बार बार। पत्नी को चोट लगती है? पत्नी का नाम क्या है? प्रेम भाई। आपने किसी को बताया तो नहीं है? नहीं। किसी ने पूछा तो नहीं था? नहीं। प्रेम भाई को चोट लगती है, घबराहट होती है। हाँ। आपके ऊपर आपकी गुरु की कृपा है। हाँ। गुरु मंत्र जपने पर हाँ। आपको ब्रह्म राक्षस की आवाज मुंह से निकलती है। हाँ। आज से लाभ होगा, से आपके ऊपर ब्रह्म राक्षस है। पढ़ लीजिए। अच्छा जी। आपने बताया तो नहीं था किसी को? नहीं, किसी को नहीं बताया। बोलिए पंडोकर सरकार की। आपके ऊपर ब्रह्म राक्षस की आवाज है। अच्छा जी। गुरु मंत्र जपने पे होता है। हाँ जी। आपका गुरु स्वर्गवासी हो गया है। हाँ जी। स्त्री को चोट अब नहीं लगेगी। ठीक है। और साथ ही आज से ही विभिन्न मनोकामना पूरी होंगी। आशीर्वाद है। 20 जुलाई से सफलता मिलेगी, गुरु कृपा होगी, आशीर्वाद है। और ये ब्रह्म राक्षस कुछ नहीं कर पाएगा, आशीर्वाद है। पंडोकर सरकार की जय।